गाइस, मैं आज 4 मंथ्स के बाद इसका साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। इसका जो टेस्ट कितना अच्छा और इसका जो साउंड क्वालिटी है वो कितना है, थोड़ा सा कम है और ज़्यादा है। तो ये मैं सब आपके सामने दिखाऊंगा। तो चलो अभी साउंड टेस्ट करते हैं। पहले मैं इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेता हूँ। हाँ, तो चलो हम इसको ब्लूटूथ स्टार्ट कर देते हैं और हमारा मोबाइल पर हाँ, तो गाइस ये हो गया। अब चलो इसका साउंड फिर टेस्ट करते हैं। तो आपके सामने ये देख ही रहा होगा, ये 15 में है, नॉर्मल साउंड 15 में है। इसका साउंड है वो देखिएगा कितना। चलो अभी हम चलो ये 15 में है। चलो इसके साउंड हम बढ़ा देते हैं। चलो भीगी भीगी सड़कों पे मैं तेरा इंतजार करूं। आप एक बेस्ट क्वालिटी का हेडफोन लेके सुने। तेरे ही नाम करूं, खुद को मैं यूं खो दूं कि फिर ना कभी। चलो हाले हाले जिंदगी को अब तेरे हवाले करूं। सनम रे सनम रे, तू मेरा सनम हुआ रे। सनम अरे बाप रे बाप, ये का जो गाना है गाइस, मुझे तो लगता है मेरा कान का पर्दा ही फट गया। ओ बाबा, तो चलो और एक गाना टेस्ट करके दिखाता हूँ। साड़ी के फॉल सा कभी मैच की चलो अब इसका बास टेस्ट देखता हूँ, इसका बास टेस्ट होता है क्या नहीं।
चलो ट्वेंटी थ्री, तो आप देखा कितना अच्छा इसका बास क्वालिटी है। तो गाइस आपने तो आपके सामने देखा इसका जो क्वालिटी बास का जो है वो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। और यहाँ पर 4 तरीके के लाइट शूटर है, आप देख ही सकते हैं, एक के बाद एक कलर लगा है। बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। और अगर आपने इस बॉक्स का अनबॉक्सिंग अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वो इसका अनबॉक्सिंग देख लेना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल पर एक सब्सक्राइब और लाइक बटन को ज़रूर क्लिक कर देना, ताकि मेरे हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके यहाँ पर ही जाए।